हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम जो टेस्ट करेंगे वो करेंगे फॉर्च्यून का डिश वॉशर। टैबलेट है 3x बेटर क्लीनिंग है। उसमें 30 टैबलेट्स आता है 400 रुपीज़ का मुझे पड़ा, जो कि काफ़ी ज़्यादा सस्ता कह सकते हैं। फिनिश का तो बहुत महंगा आता है, बहुत मतलब बहुत एक्सट्रीम महंगा आता है फिनिश का। लेकिन आजकल तो फिनिश भी अच्छा काम नहीं कर रहा, मतलब उसमें जो भी बर्तन वर्तन धुल रहे वो अच्छे से नहीं धुल पा रहे, मुझे रगड़ना पड़ रहा है। अदरवाइज़ पहले जब आता था फिनिश का तो मुझे कुछ रगड़ना नहीं पड़ता था। तो लेट्स टेस्ट कि कितना अच्छा करता है या कितना अच्छा नहीं करता है। तो ये रहा, और ये एक टैबलेट पड़ेगा आपको 16 रुपीज़ का, 5 in 1 एक्शन वाला ये। सो मुझे मिला था अमेज़ोन से, तो पूरा खुला पड़ा मिला था मतलब। लेकिन मेरे को ये था, मैं सबको काउंट कर लिया, तो ये पूरे के पूरे हैं हमारे 30। तो पहले बर्तन लगा देते हैं फिर दिखाती हूँ। ये आपको कुछ इस तरीके की टिक्की टाइप की मिलती हैं, जो कि फिनिश से काफ़ी डिफरेंट है। और ये रहे फिनिश के धुले हुए बर्तन। तो फिनिश आजकल बिल्कुल भी बर्तन नहीं धो पा रहा। ये जो चाय के भगोने देख सकते हैं, पहले ऐसा नहीं था। पहले था कि चाय आप इसमें पानी डालो या ना डालो, लेकिन फिनिश का जेल वाला और टैबलेट बहुत अच्छा काम करता था। अब देख सकते हैं ये हालत है फिनिश की। ये तो तब भी चलो, ये तो कर ही नहीं पाते, इसको रगड़ते हैं, तब भी ये भी है, इसकी भी हालत है वैसी। चाय के भगोने पे नहीं धो पा रहा। तो देखते हैं इस बार वाला करता है या कोई नहीं करता है। वोल्टास का डिश वॉशर, तो इस तरीके से मैंने इसको लगा दिया है अच्छे से। सो मैं आपको गंदगी दिखा देती हूँ कितनी है। सो जो तवा है वो कुछ इस तरीके का गंदा है, जो कि नहीं साफ़ कर पाएगा इतनी मुझे गारंटी है, क्योंकि फिनिश भी साफ़ नहीं कर पा रहा था। ये है, ये देख सकते हैं इसमें है। और फिर है ये रहा प्लेट, ये कप्स। ये जो दो थे ना, इनको मैंने कैसे डाल दिया, बिना पानी वानी के डाल दिया, जस्ट टू ट्राई कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं। और ये वाली भी कुछ इस तरीके की है। ये रहा नीचे वाला कुछ इस तरीके से, और ये बहुत हल्का सा गंदा। और ये रहा इसका जो गंदा है, मैं यहाँ से दिखा देती हूँ आपको। ये जो कप है, आई थिंक ये रहे इसमें कुछ, ये रहे। और मुझे सबसे पहले चेक करना था वो फैन को कर लिया। उसके बाद जो नीचे वाला फ़ैन है इसको भी यहाँ पे लेके चेक कर लिया। अब क्या करना है, ये रही टैबलेट जो आपको इसमें डाल देनी है। और जब आप ये टैबलेट डालते हैं तो आपको इस टाइम ना सॉल्ट, ना रिंसेड, ना डिटर्जेंट कुछ नहीं डालना। तो मिलेंगे 1 घंटा 30 मिनट के बाद। अब पता नहीं मेरे को क्या 3 साल के बाद ना कि लाइटिंग इसकी शायद ख़राब हो गई, क्लीन एंड शाइन की, पता नहीं। देख सककर दिखाती हूँ, यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, यहाँ नहीं आता है। तो तभी मुझे पता है। तो मुझे 1 आवर 30 मिनट्स के बाद दिखाऊंगी आपको कितना क्लीन होता है नहीं होता है। उम्मीद ज़्यादा नहीं है। थैंक यू। देख सकते हैं इस तरीके से इसमें एंड आ गया है, और कुछ भी एडिटिंग नहीं है, सेम एज इट इज़ जो भी आपको दिख रहे होंगे। ये देख सकते हैं सारा का सारा नीचे गिर गया। और फ्रेगनेंस जो आ रही है बिल्कुल वैसी आ रही है जैसे कि लेमन की होती है। तो मैं दिखाती हूँ क्या क्या कैसे कैसे हुआ है। तो ये देख सकते हैं, ये थोड़ा बहुत ही वॉश कर पाया, इसने फुल वॉश नहीं किया है, बहुत ही गर्म है। देख सकते हैं नहीं वॉश कर पाया। ये तो गंदा था ही नहीं। ये इसको इसने इस तरीके से साफ कर दिया, देख सकते हैं। ये कुछ इस तरीके से, ये भी साफ नहीं हुआ है। ये है चाय का बर्तन, ये देख सकते हैं बिल्कुल साफ नहीं कर पा रहे। टैबलेट का मतलब ये होता है कि अगर जैसे कि अपने पानी वानी नहीं डाला तब भी वो साफ़ हो जाना चाहिए। आप ये देख सकते हो, ये तो वैसे भी साफ़ नहीं कर पाते, तो पता ही था मुझे।
और ये सब तो नॉर्मल है। ये रहा, इसको भी आप देख सकते हैं। मैं बस सो ही है, बहुत कुछ खास अच्छा मैं इसको नहीं कहा। इट्स नॉट अ वेरी गुड प्रोडक्ट, मुझे कुछ खास मज़ा नहीं आया। अगर आपका मन है तो आप लीजिए, नहीं मन है तो मत लीजिए। इससे बढ़िया तो डिटर्जेंट है, जब आपको इतना घिसना ही पड़ेगा तो इससे बढ़िया आप डिटर्जेंट वाला वो जो तीनों आता है वही खरीदिए, ये मत खरीदिए। पैसा भी लगता है, कॉस्टली भी।